तो गुड इवनिंग एवरीवन। अभी बज रहा है 4:45 4:45 और अभी मैं हूँ ऊटी लेक के ठीक उल्टी तरफ, जिसका नाम है रिफ्लेक्शन गेस्ट हाउस। तो मैं यहाँ पर पहुँच गया लगभग वो 2-2:30 बजे तक पहुँच गया था। उसके बाद मैंने लंच किया। मेरा बुकिंग मैंने जैसे आपको बोला था कल से था। मैंने भैया को बोला जी रूम खाली है, तो उसी रूम में मुझे मिल गया, बट मुझे एक्स्ट्रा 2,000 रुपये पे करना पड़ा रूम के लिए। वो है मेन रोड, वहाँ से सीढ़ी के ज़रिए ऊपर आना है। तो ये है रूम फर्स्ट फ्लोर में, और ये है लेक की उल्टी तरफ, इसे लेक व्यू रूम। तो वो है, वहाँ पर है आपका माउंटेन रेंज। तो यहाँ पर आपका एक अम्यूज़मेंट पार्क है, बहुत फेमस अम्यूज़मेंट पार्क है। तो सामने से जो आप रेलवे स्टेशन देख रहे हैं, तो वहाँ से जाता है आपका, जो सामने रेलवे स्टेशन दिख रहा है वहाँ से आपका जाता है टॉय ट्रेन। तो ये डायनो पार्क है, ये एक डायनासोर्स पार्क है, बहुत बड़ा है, बहुत फेमस भी है। तो यहाँ पे कंटिन्यू बारिश हुआ जा रहा है। मैं अभी बज रहा 4:45, मैं देखता हूँ कहाँ पे जाऊँ। प्रॉपर्टी डिसेंट है, प्रॉपर्टी अच्छा है। आपको मैं एक बार रूम टूर कर देता हूँ। ये है रूम का लॉबी, ये मेरा सीटिंग, और मेरा जूता सूख रहा है, मेरा पैंट सूख रहा है, यहाँ पर मोजा भी सूख रहा है। तो ये है दरवाज़ा, यहाँ से अंदर आए तो ये है रूम। ट्विन बेड रूम है। तो यहाँ पर पानी आपको खुद से लाना पड़ता है नीचे से, कोई दे के नहीं जाएगा, कोई लगेज दे के नहीं जाएगा। ये एक बात बहुत बुरी है, यहाँ पे कोई रूम हीटर नहीं है, बट यहाँ पे ठंडी बहुत है। यहाँ पे कोई रूम हीटर नहीं है, ऊपर एस्बेस्टस है। अच्छा, यहाँ पर दिन में 2 टाइम गीज़र चलता है। गीज़र है बट 2 टाइम चलता है, अभी भी चल रहा है। एक सुबह और शाम को उनको मालिक को फ़ोन कर देना पड़ता है, तो वो चला देंगे। आधा घंटा लगता है उसको गर्म होने में। मैं जब रूम से बाहर आता हूँ तो ये है व्यू, लेक व्यू फ्रंट है। तो इसीलिए इस रूम का किराया पड़ा 2,000 रुपये। मेक माई ट्रिप पे मैंने बुक पहले ही कर दिया था 2 दिन के लिए, टुमारो एंड डे आफ्टर टुमारो। बट मैं कल यहाँ पे रह के परसों निकल जाऊँगा, तो इसीलिए मैंने एक दिन पहले आ गया। बिकॉज़ कुर्ग में मुझे देखने का और कुछ नहीं था। यहाँ पे जैसे देखने का बहुत कुछ है, बट मैं कोशिश करूँगा जितना हो सके मैं कवर अप करूँगा, उसके बाद मैं निकल जाऊँगा। जैसे आप देख पा रहे हो, यहाँ से टॉय ट्रेन जा रहा है। तो अभी मैं आ चुका हूँ बोटेनिकल गार्डन में। यहाँ पे बहुत बारिश हो रहा है, बहुत मतलब बहुत। तब भी लोगों का उत्साह बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा है। सिर्फ ये बोटेनिकल गार्डन और मार्केट घूम के मैं चला जाऊँगा रूम में, क्योंकि अगर मैं फिर से घूमना चाहूँ तो सर्दी लग जाएगा। बिकॉज पूरा पैंट भीग गया, अभी इतना बारिश हो रहा है। मेरे रूम से ये 2.5 किलोमीटर दूर था, 10 मिनट का रास्ता था, और बहुत अच्छी तरह से लिखा हुआ है किस तरफ जाए किस तरफ नहीं जाए। देखिए फिर से बारिश शुरू हो गया। यही प्रॉब्लम है, एक बार बारिश बंद हो रहा है 2 सेकंड में चालू हो जा रहा है। बोटेनिकल गार्डन ये कुछ ऐसा दिखता है। तो ये था टिकट 125 रुपये का। ये 125 रुपये का टिकट है, क्योंकि यहाँ पे फ्लावर शो चल रहा है, इसीलिए।